यार वो आते सब वेंदे पे हैं देखो यार वेंदे पे इनमें होंदा तो कहीं नहीं यार आई हैं थोड़ा जल्दी वारा रहे कितने वाल पीछे असा तो पता है अज सकूँ कराची मेरे ख्याल से 3 4 5 निवार है तो हुण आप वेंदे पे हैं अस अपने घर अपने मुल्तान तो कराची चो हुण साढ़े 1:30 बजे की ट्रेन आई अस आए तो फैसल मूवर थे लेकिन मेरे नाल एक दोस्त ही हुआ कि हुण वापसी ट्रेन ते जुलसूँ ट्रेन का सफ़र ही बंदा चेक कर गए ना के जियां होंदे ते बाकी इंशाल्लाह मज़ा करेसूँ सफ़र इंजॉय करेसूँ तुस सारे नाल रहे ये पाकिस्तान रेलवे स्टेशन ये कराची कैंट हाँ ठीक है भाई थोड़ा सा ट्रेन ते बसूँ तो वाल इंशाल्लाह को सफ़र जारी करेसूँ तो लिखेंदे वेसूँ तो सारे नाल रहने वो तक तुसा मेरा चैनल सब्सक्राइब कर गिनो और वीडियो को लाइक करो शेयर करो कमेंट भी लाजमी किया करो एक मिनट रुक सारा बंदा हर जात या वीडियो बनवाने सी पता नहीं क्या चाहते ये कैमरा मैन है सारा लानत तो बन गई वीडियो शहाब कितना बने बाय बाय यार बाय बाय मार कर देखो सही है थोड़ा व्लॉगर जो रहना है वेंदा पे इको मैं मना करना रह गया यार मैं कि ना माने लेकिन बस इको क्या बंदा आखे आए तो फैसल मुवर थे लेकिन हुण वेंदे ट्रेन ते पैन इन्हें कि चलो ट्रेन का सफ़र कोई इंजॉय कर गिनूँ थोड़ा बहुत देखूँ भाई ट्रेन का सफ़र किमें होंदा है बाकी अल्लाह खैर करे अल्लाह ताला इन्हें को खैर खुशी ना घेन मने खैर न पहुँचन ऐसे थोड़ा व्लॉगर बेस्ट व्लॉगर ना मान यार छोड़ ये साहब बैठे काजू ही वे बाकी तो सर कराची कैंट स्टेशन में देख सकते हुए व्यू बाय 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 लगे गए हैं पट्टे गए हैं 100 रुपये पानी की देते 50 रुपये बिस्कुट जियो जिंदगी जबर मुसलसल की तरह काटी है दाने किस जुर्म की सजा पाई है सजा याद नहीं गई असा हुण मुल्तान पहुँच हुए सूँ मेरे ख्याल से सवेरे ते हुण दा असा विलाग करते पे हैं एंड ते हुण इंशाल्लाह मिलते हैं असा अगले विलाग ठीक है बाय बाय अल्लाह हाफिज़।